देखो, गाय के घी में या तिल के तेल में या नारियल के तेल में, हमने क्योंकि हमें बनाना होता है जल्दी, इसलिए थोड़ा पहले से भी भून के रख लिया। इसको भून करके रख लें बेसन को। जब बेसन भून जाता है ना तो ऐसे घी छोड़ देता है। तो हमने पूरे देश को ये बेसन भी उपलब्ध करवा ही दिया, जिससे कि देशवासी अच्छा बेसन खा सके। ये तो बेसन में लोग जो है मकई और पता नहीं क्या क्या आर्टिफिशियल कलर आदि और मिला देते हैं। थोड़ा घी डाल करके ऐसे भून लेना बेसन को। बेसन का हलवा भी खाते हैं सर्दी जुकाम में, और इसमें थोड़ी सी हल्दी और डाल देना। थोड़ी सी हल्दी डालने से ये और हेल्दी बन जाएगा। हल्दी मतलब हेल्दी। तो ऐसे जब ये बन जाता है, और इसमें हम चीनी नहीं डालते। चीनी का एक विकल्प तो हमने जो है जैगरी पाउडर तो दिया ही था, चीनी का एक विकल्प हमने मधुरम खांड दे रखा है, और एक ये बना रखा है ये ब्राउन शुगर। ये बड़ा अच्छा है। तो फिर थोड़ा सा ये ब्राउन शुगर थोड़ा सा डाल दें, 1 चम्मच भर। ज्यादा तो कोई भी चीज अति तो अच्छी नहीं रहती। तो ऐसे ये डाल दिया, और फिर तो इसमें फिर डाल दें, इसमें पूरा भूनने के बाद दूध, थोड़ा हल्दी आज रखी नहीं है, थोड़ा हल्दी और डाल देंगे तो अच्छा रहेगा। और फिर डाल दिया इसमें दूध, और अब इसकी ये लापसी जैसी बन जाती है। हाँ, और इसको खा लें तो सर्दी जुकाम ना एकदम से ठीक हो जाता है। तो ऐसे ये लिक्विड तैयार हो गया है, और इसमें जो है जब और स्वामी जी थोड़ा हल्दी और डाल देंगे तो अभी आई गई हल्दी, तब तक जल्दी और से इसको खाएंगे। खाने वाले भी इधर इंतजार कर रहे हैं। आओ हरिहरदेव जी महाराज। तो देखो, मैंने हल्दी डाल करके इतना हेल्दी बना दिया, ये हलवा पूरा ही तैयार कर दिया। अब इसको खाने के लिए हमारे जो है हरिहरदेव जी तैयार है। महात्मा जी आप तो ये खाओ, और धीरे धीरे खाना, गरम गरम है।